pre-fertilization, structures and events. Several hormonal and structural changes are initiated which lead to the differentiation and further development of the floral primordium. Inflorescences are formed which bear the floral buds and then the flowers. In the flower, the male and female reproductive structures, the androecium and the gynoecium, differentiate and develop. As you had studied in the previous classes, that the androecium consists of a whorl of stamens representing the male reproductive organ and the gynoecium represents the female reproductive organ. Stamen, microsporangium, and pollen grain. A typical stamen has two parts, the long and slender stalk called the filament and terminal bilobed structure called the anther. The proximal end of the filament is attached to the thalamus or the petal of the flower. Careful observation of anthers from different flowers under dissecting microscope show an interesting range in shape, size, and attachments. A typical anther is a tetraspongiate. It has a column of sterile tissue called the connective, on either side of which is anther lobe. Each lobe has two microsporangia separated by a sterile tissue. Externally, the partition can be often be made by deep longitudinal grooves. At maturity, the two sporangia in a lobe become joined due to the breakdown of partition between them. The mature anther wall comprises an epidermis followed by a layer of endothecium, two or three middle layers, and a single layered tapetum. This is innermost layers of anther wall and attains its maximum development at the tetrad stage of microsporogenesis. It completely surrounds the sporangenous tissue and is of considerable physiological importance because all the food material to the sporangenous tissue must pass through it. Endomitosis is a type of mitosis in which the chromosome duplication and chromatid separation takes place within the intact nuclear membrane and without the formation of a spindle. The result is large polyploid nucleus. In the uninucleate tapetum of cucurbitia nuclei of four sizes corresponding to their degree of ploidy, 2N, 4N, 8N, and 16N are formed as a result of mitosis. When the anther is young, a group of compactly arranged homogeneous cells called the sporangenous tissue occupies the center of each microsporangium. Each cell of the sporangenous tissue is capable of giving rise to microspore tetrad. The process of formation of microspores from a pollen mother cells through meiosis is called microsporogenesis. Inside each microsporangium, several thousands of microspores of pollen grains are formed that are released with the dehiscence of anther. Pollen grains are generally spherical, measuring about 25 to 50 micrometers in diameter. It has a prominent two-layered wall. The hard outer layer called exine, made up of sporopollenin, most resistant organic material known, pollen grain exine has prominent apertures called germ pores where sporopollenin is absent. The inner wall of the pollen grain is called the intine. It is a thin and continuous layer made up of cellulose and pectin. The cytoplasm of pollen grain is surrounded by a plasma membrane. When the pollen grain is mature, it contains two cells, the vegetative cell and generative cell.
The vegetative cell is bigger, has abundant food reserves, and a large irregularly shaped nucleus. The generative cell is small and floats in the cytoplasm of the vegetative cell. It is spindle-shaped with dense cytoplasm and a nucleus. Pollen grains of many species cause allergies and bronchial disorders, asthma, bronchitis, etc. यहाँ पे एक्चुअली पूरा इवेंट नहीं दिया है, बट आई होप आपको यहाँ तक तो क्लियर हो गया होगा। यस मैम। एक्चुअली यहाँ पे ना पूरा इवेंट नहीं दिया, रुको, फर्टिल In our previous video, we have taken a look at the process of pollination. Can you recall the process? This process occurs in flowering plants. The pollen grains are transferred from the anther to the stigma of the same or a different flower. We have also taken a look at the different types of pollination, self-pollination and cross-pollination. Now let us see what exactly happens after pollination. The next and the most important step is that of fertilization. Now, what's this process exactly? Fertilization is simply the process of fusion of the male and the female gametes to give rise to a new embryo. Before understanding this process, let's understand these terms which are new for us. Firstly, let's get to know what gametes are. Gametes are the specialized cells which serve the function of reproduction. We find these cells in organisms that carry out sexual reproduction. For now, we only need to know that gametes will be different in the males and the females. And sexual reproduction is where the gametes from both male and female individuals will unite to give a zygote. What is a zygote? It is a single cell structure formed from the fusion of male and female gametes. This single cell further develops into an embryo. And what's an embryo, by the way? It is the structure that will further develop into an organism. So gametes are the special cells called sex cells present in organisms that participate in sexual reproduction. Fusion of the two gametes, one from a male and the other from a female, will give rise to a zygote, which will further develop into an embryo. This embryo grows and develops into a baby organism. These were a few terms that we had to know. Now let's get back to the fertilization process in plants. Let's define it again. It is the process of fusion of male and female gametes to give rise to a new embryo. After pollination is successfully accomplished, how does fertilization occur in plants? Let us zoom into the structure of a typical pistil, the female reproductive part of the flower. The pollination process has caused the pollen grains to safely land on the stigma, which is seen here. For fertilization to occur, the male gametes need to reach this lower part of the pistil called the ovary, where the female gamete awaits it. The female gamete or the egg cell is present inside the ovary. To form a zygote, the female gamete has to fuse with the male gamete. Now, how will this happen? It is made possible by a structure called the pollen tube. This tube is formed from the pollen grain itself. The tube travels down the complete style and ultimately reaches the ovary. The tube carries along the male gamete that is safely taken to the ovary. Now, once the gamete reaches the ovary, the two fuse, giving rise to the formation of a single cell. This is the zygote, and the zygote will further develop into an embryo.
Zygote formation in plants marks the completion of fertilization. What happens next? What will happen once fertilization is successfully accomplished? After fertilization, the ovary develops into a fruit and ovules develop into seeds. What's an ovule? An ovule is a part of the female reproductive system that will develop into seeds after fertilization. This is all we need to know for now. We will get into the structure and functions of ovule in higher grades. So getting back, the ovule forms the seeds, which is nothing but a structure containing the embryo inside it. The baby plant. A baby plant that is yet to develop means it needs utmost protection. That is why we have the seed. A seed remains safe and guarded by a seed coat, which protects the inner delicate parts and the embryo during unfavorable conditions. So how does a plant grow from the single seed? When seeds are sown in the soil and when they achieve favorable conditions, they germinate to give us a new plantlet. Now the next question is, how do seeds get rooted every time in the soil? Let us get to know the concept of seed dispersal and a few more interesting concepts in the next video. आपको समझ आई? काफी अच्छी वीडियो थी. ऐसे ये इवेंट एक्चुअली हम करने वाले हैं, अभी हमने किया नहीं है वाला. बताइए. Yes, ma'am. मैम, जिन प्लांट की जो सीड्स होती है वो बाहर प्रेजेंट होती है, तो उनके ओव्यूल कहाँ पे? एक्चुअली आपका ओव्यूल ही बाद में सीड बनता है. क्या क्या संदेश, क्वेश्चन दोबारा पूछिए. संदेश दोबारा क्वेश्चन पूछो. क्या क्या पूछा आपने? मैम, जिन प्लांट्स के जो फ्रूट्स होते हैं जैसे स्ट्रॉबेरी, उनके सीड्स बाहर होती है, तो फिर उनके ओव्यूल कहाँ पे होते हैं प्रेजेंट? स्ट्रॉबेरी में ना सीड्स होता ही नहीं है, वो देखोगे आप आगे. नहीं नहीं सॉरी सॉरी, होता है. स्ट्रॉबेरी इज अ फॉल्स फ्रूट. फॉल्स फ्रूट है वो. करे एक्चुअली ना इस चैप्टर में आपको सारी चीजें हैं. आप ये देखोगे बनाना में देखो सीड नहीं होता, उसमें सीड क्यों नहीं है? ठीक है, कोकोनट में आप सीड नहीं देखते हो. कोकोनट में आके आपको ओनली फ्रूट मिलता है. बनाना हो गया, स्ट्रॉबेरी, एप्पल, ये सारे हम पढ़ेंगे. फॉल्स फ्रूट क्या है, ट्रू फ्रूट क्या है, पार्थेनोकार्पिक फ्रूट क्या होते हैं, सीड कैसे बनता है, ये सारे आपके इवेंट है जो फर्टिलाइजेशन के बाद होते हैं. तो ये सारे इवेंट भी हम करने वाले हैं ना इसी चैप्टर में. आप सारा वो सारी चीजें करोगे. ठीक है, एक वीडियो और है पॉलिनेशन की ही, उसके बाद फिर स्टार्ट करते हैं. इन्हीं की वीडियो है, तो एक बार आप इसको देख लो. By now, we know how sexual reproduction in plants takes place. This is what we've learned. The flower, which is the reproductive organ of the plant, bears the male and the female parts. The male part, the stamen, contains the male gamete, while the female part, the pistil, has the female gamete. Fusion of the two gives rise to an embryo. Now let's get to know how exactly the process occurs. Let's learn about it in detail. But before that, tell me one thing. Do all flowers always possess both the floral parts together? Some of them do. What do we call the types of flowers which possess both the male and the female floral parts together? Flowers which contain both stamen and pistil together are called bisexual flowers. Can you name a few examples of such types? Rose, China rose are a few in this category. What about other flowers then? Don't they contain both the male and the female floral parts together? Some flowers, such as those of gourd and pumpkin, possess either stamen or pistil. That is the reason why such flowers are called unisexual flowers. Now, getting back to the process, the first step is that of pollination. It is the process by which pollen grains are transferred to the female reproductive organs of a plant. In other words,
pollen from the anther are transferred to the stigma. Does this process occur only between two flowers of the same type? Yes, that is correct. Pollination occurs between the flowers belonging to the same type. And does that mean pollination occurs only between two flowers born on the same plant? That question leads us to the types of pollination. The type in which pollination occurs between flowers born on the same plant is called as self-pollination. So what will the next type be? The other type of pollination is called cross-pollination, where the pollens travel from the anther to the stigma of a different flower on another plant. Can you guess how this process of transfer of pollen grains occurs? For this, there are several agents which aid the process. Agents such as wind and water are the abiotic ones. On the other hand, biotic pollinators such as bees, bats, moths, and birds also help in the process. The process of pollination makes sure that the pollen grain safely lands on the stigma. But what happens next? Does this lead to fertilization directly? Or are there any intermediate steps? We will answer all these questions in the next video. तो आपका ये वाला पोर्शन हो चुका है, चलो फिर अब हम आपका स्टार्ट करते हैं पॉलिनेशन, ठीक है? तो आपको एक जनरल आइडिया तो हो ही गया है पॉलिनेशन क्या है. संदेश, मंजोत? हाँ जी मैम. यस मैम. ठीक है जी, ओके. तो देखो पॉलिनेशन क्या है, आपको बहुत अच्छे तरीके से पता चल गया है. एंथर या पोलन ग्रेन का स्टिग्मा के ऊपर फॉल होना, उसे कहते हैं पॉलिनेशन. ठीक है, अब ये पॉलिनेशन देखो क्या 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 होता है इसके अंदर. अब पॉलिनेशन के टाइप क्या क्या हैं, सबसे पहले वो समझ लेते हैं. तो पॉलिनेशन एक्चुअली उसके ना दो टाइप होते हैं, एक होती है सेल्फ पॉलिनेशन और एक होती है क्रॉस पॉलिनेशन. उसके अलावा अब पोलन ग्रेन का देखो सोर्स क्या है, कहाँ से आ रहे हैं पोलन ग्रेन, उसके बेसिस पे पॉलिनेशन होती है थ्री टाइप की. एक होती है ऑटोगेमी, एक होती है गिडेनोगेमी और एक होती है जीनोगेमी. ये ऑटोगेमी क्या है, गिडेनोगेमी क्या है, जीनोगेमी क्या है, इसको समझते हैं. देखो यहाँ पे अगर आप यहाँ पे ये वाला डायग्राम देख रहे हो, इस डायग्राम में देखो तीनों चीजें दिखाई गई है. हमारे पास देखो ये एक सिंगल फ्लावर है, इससे और ये फ्लावर कैसा है, अभी अभी आपने वीडियो देखी उसमें क्या बताया था, बायसेक्सुअल फ्लावर. ऐसा फ्लावर जिसमें हमारे पास मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन दोनों ही प्रेजेंट होते हैं, उसे बायसेक्सुअल फ्लावर कहते हैं. और यूनिसेक्सुअल क्या होते हैं, या तो मेल पार्टी होगा या फिर फीमेल पार्टी होगा. बट आप इस फ्लावर के अंदर देख सकते हो दोनों ही प्रेजेंट है. अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो ये एंथर है, एंथर अपने फ्लावर के अंदर अपने स्टिग्मा के ऊपर ही फॉल कर रहा है, तो इसे कहते हैं सेल्फ पॉलिनेशन. और ये कौन सा मोड है सेल्फ पॉलिनेशन का भी, ऑटोगेमी. ऑटो का मतलब ही क्या होता है, सेल्फ. तो यहाँ पे जो है अपना स्टैमेन मतलब अपना एंथर अपने ही पिस्टल को फर्टिलाइज कर रहा है, तो इसे कहते हैं सेल्फ पॉलिनेशन. और सेल्फ पॉलिनेशन में भी क्या कहते हैं, ऑटोगेमी कहते हैं. अब देखो एक हमारे पास आती है गिटेनोगेमी. अब गिटेनोगेमी भी एक्चुअली सेल्फ पॉलिनेशन का ही पार्ट है. अब देखो इसमें क्या हो रहा है, हमारे पास देखो प्लांट एक ही है, ए प्लांट या बी प्लांट, एक ही प्लांट है दोनों. बट क्या हो रहा है, देखो जो मेरे पास यहाँ पे दो डिफरेंट फ्लावर है, इस फ्लावर का एंथर, ठीक है सॉरी, इस फ्लावर का एंथर इस फ्लावर के स्टिग्मा के ऊपर फॉल हो रहा है. अब देखो प्लांट सेम है लेकिन फ्लावर क्या हो चुके हैं, डिफरेंट हो चुके हैं, तो इसे हम कहते हैं गिटेनोगेमी. तो गिटेनोगेमी क्या है, सेल्फ पॉलिनेशन ही है, बट यहाँ पे क्या चीज हो रही है हमारे पास, यहाँ पे क्या हो रहा है, देखो हमारे पास इस फ्लावर का एंथर इस फ्लावर के स्टिग्मा के ऊपर फॉल हो रहा है. तो कई लोग ना गिटेनोगेमी को ना क्रॉस पॉलिनेशन में भी कंसिडर करते हैं. वो कहते हैं कि क्रॉस पॉलिनेशन इसलिए बोलते हैं कि यहाँ पे देखो क्या हो रहा है कि जब भी कभी एक किसी भी एक फ्लावर है और इस फ्लावर के अंदर किसी दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा के ऊपर फॉल हो रहा है, तो कभी भी वो आपकी खुद नहीं गिरेंगे, वहां पे कोई ना कोई एजेंट हमें जरूर चाहिए, या तो हवा यहाँ पे एजेंट होगा या बी होगा, कुछ भी होगा, लेकिन खुद यहाँ पे कभी फॉल नहीं होने वाले. तो उस अकॉर्डिंग जो हमारे पास गिटेनोगेमी है वो क्या है, क्रॉस पॉलिनेशन का एग्जाम्पल है. लेकिन अगर हम जेनेटिकली देखें, देखो दोनों का जेनेटिक मेकअप तो सेम ही है,
जो इस फ्लावर का जेनेटिक मेकअप होगा वही इस फ्लावर का होगा, तो जेनेटिकली ये क्या है, सेल्फ पोलिनेशन है। लेकिन अगर हम ऐसे देखें कि नहीं एजेंट के थ्रू हो रही है, तो हम कहते हैं इट इज अ क्रॉस पोलिनेशन। ठीक है, अब लास्ट हमारे पास आती है जीनोगेमी। देखो जीनोगेमी टोटली डिफरेंट है, हमारे पास दो डिफरेंट डिफरेंट फ्लावर है, दो डिफरेंट प्लांट है। देखो ये प्लांट अलग है, ये प्लांट अलग है। अब देखो दोनों प्लांट के फ्लावर नो डाउट की ये हो सकता है कि मान के चलो ये हमारे पास ना चाइना रोजा का प्लांट है और ये भी चाइना रोजा है, दोनों चाइना रोजा है देखो, फिर भी क्या है, लेकिन प्लांट तो दोनों अलग अलग हो गए ना, तो ये भी हो सकता है कि इन दोनों के जेनेटिक मटेरियल क्या डिफरेंट हो। जैसे आप देखो अगर हम अपनी ह्यूमन बींग की बात करें, अब है तो सारे के सारे ह्यूमन बींग ही, लेकिन सबके मदर फादर तो डिफरेंट डिफरेंट है ना, तो हमारे मदर फादर डिफरेंट होने की वजह से हमारा जो जेनेटिक मटेरियल है वो क्या हो जाता है, डिफरेंट हो जाता है। तो जेनेटिकली तो हम सारे डिफरेंट है, हम सबकी जीन्स सेम नहीं है। तो यहाँ पे क्या है, देखो अगर प्लांट ए का फ्लावर का फ्लावर, देखो ये प्लांट ए है और ये प्लांट बी है, अगर इस प्लांट का एंथर, प्लांट बी का एंथर इस प्लांट ए के स्टिग्मा के ऊपर फॉल कर रहा है, तो इसे कहते हैं जीनोगेमी। और ये भी किसका टाइप है, क्रॉस पॉलिनेशन का ही, क्रॉस पॉलिनेशन का ही टाइप है। और इसके लिए भी कोई ना कोई एजेंट चाहिए, जैसे यहाँ पे इंसेक्ट दिखाया है या विंड भी हो सकती है, तो इसे कहते हैं जीनोगेमी। तो अभी हमने क्या कहा था कि पॉलिनेशन थ्री टाइप की होती है डिपेंडिंग ऑन द पोलन सोर्स। पोलन कहाँ से आ रहा है, देखो अगर सेम फ्लावर से आ रहा है उसे कहते हैं ऑटोगेमी, अगर यहाँ पे डिफरेंट फ्लावर से आ रहा है, देखो इस ये डिफरेंट डिफरेंट फ्लावर से आ रहा है यहाँ पे, तो जब डिफरेंट फ्लावर से आता है उसे कहते हैं गिटेनोगेमी। और अगर प्लांट ही दोनों अलग अलग है, प्लांट ही दोनों डिफरेंट है, जेनेटिकली डिफरेंट है, तो उसे कहते हैं जीनोगेमी। तो जो हमारे पास गिटेनोगेमी है ये सेम प्लांट के अंदर होती है, बट फ्लावर क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं। तो आप यहाँ पे भी देख सकते हो, देखो जीनोगेमी टोटली डिफरेंट है। मान के चलो ये हमारे पास मैंगो के दो ट्री है, देखो है तो दोनों मैंगो, लेकिन क्या है, जेनेटिकली तो दोनों डिफरेंट हुए ना। देखो इस प्लांट का एंथर अगर यहाँ पे गिर जाए इस स्टिग्मा के ऊपर, तो इसे कहते हैं जीनोगेमी। तो देखो यहाँ पे भी दिखाया है ऑटोगेमी क्या होता है, खुद के फ्लावर को खुद ही फर्टिलाइज कर देना, और गिटेनोगेमी होता है प्लांट सेम है, ठीक है प्लांट सेम है, लेकिन फिर भी क्या है, मतलब एक किसी एक फ्लावर का अंतर किसी दूसरे फ्लावर के, दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा के ऊपर फॉल कर रहा है। तो देखो यहाँ पे कंपैरिजन दिया है तीनों चीज का, आप देख सकते हो ऑटोगेमी क्या है, पोलन ट्रांसफर विद इन द वन फ्लावर, एक फ्लावर के अंदर ही गिर रहे हैं। गिटेनोगेमी क्या है, पोलन ट्रांसफर बिटवीन द फ्लावर ऑफ द वन प्लांट इंडिविजुअल, एक ही प्लांट है लेकिन क्या है यहाँ पे, देखो इस फ्लावर का एंथर इस फ्लावर के स्टिग्मा के ऊपर गिर रहा है। और जीनोगेमी तो टोटली अलग है, देखो दो डिफरेंट डिफरेंट प्लांट है, इस फ्लावर का एंथर इस फ्लावर के स्टिग्मा के ऊपर गिर रहा है। तो पोलन ट्रांसफर बिटवीन द फ्लावर ऑफ द डिफरेंट प्लांट इंडिविजुअल और द वैरायटी, ये चीज समझ आई, बताइए तीनों। हाँ जी हम जी, टोनोगेमी को क्या कहेंगे फिर हम, सर पॉलिनेशन के क्रॉस पॉलिनेशन। एक्चुअली ना देखो जब हम कोई बुक देखते हैं तो वहां पे इसको ना सेल्फ पॉलिनेशन बोला गया है, लेकिन आपकी एनसीईआरटी इसको क्रॉस पॉलिनेशन कहती है, ठीक है। तो हम अगर क्वेश्चन आ गया तो क्रॉस पॉलिनेशन करते हैं, बिल्कुल ये फिर आपका क्रॉस पॉलिनेशन के अंदर ही आएगा, ठीक है। अभी देखते हैं, एक बार इसको पढ़ लेते हैं फिर आपको क्लियर हो जाएगा। देखो पॉलिनेशन देखो क्या चीज है, द ट्रांसफर ऑफ द पोलन ग्रेन। अब पोलन ग्रेन आप बताओ कहाँ से शेड होते हैं, एंथर से होते हैं, ये भी कर चुके हो, और कहाँ पे होते हैं, स्टिग्मा के ऊपर। स्टिग्मा किसका पार्ट है, पिस्टिल का, उसे कहते हैं पॉलिनेशन। तो जो फ्लावरिंग प्लांट हैव इवॉल्वड एन अमेजिंग एरिया ऑफ अडेप्टेशन टू अचीव द पॉलिनेशन। तो एक्चुअली जो फ्लावरिंग प्लांट होते हैं ना, आपको पता है वो पॉलिनेशन को अडेप्ट करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक का यूज करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट अडेप्टेशन करते हैं। सो दे मेक यूज ऑफ द एक्सटर्नल एजेंट टू अचीव द पॉलिनेशन। पॉलिनेशन को अचीव करने के लिए वो एजेंट का भी यूज करते हैं। अब डिपेंडिंग ऑन द सोर्स ऑफ पोलन, पॉलिनेशन इज ऑफ थ्री टाइप, ऑटोगेमी, गिटेनोगेमी, जीनोगेमी, ठीक है ये हम कर चुके हैं। अब यहाँ पे सबसे पहले देखो, अब डिटेल में हम यहाँ पे ऑटोगेमी करने वाले हैं। ऑटोगेमी क्या है एक बार दोबारा देख लो, ऑटोगेमी क्या है, पोलन ट्रांसफर विद इन द वन फ्लावर, एक फ्लावर के अंदर ही क्या होना, पोलन का ट्रांसफर होना, उसे कहते हैं ऑटोगेमी। अब यहाँ पे आपकी एनसीईआरटी देखो क्या कहती है कि जो हमारे पास ये सेल्फ पॉलिनेटेड फ्लावर होते हैं, ठीक है ये वाला जो आपकी यहाँ पे पिक्चर दी है, कि जो सेल्फ पॉलिनेटेड जो फ्लावर है वो आपके ना मतलब दो तरह के होते हैं, एक होते हैं जेस्मोगेमस फ्लावर और एक होते हैं क्लिस्टोगेमस फ्लावर। अब देखो इसमें क्या क्या चीजें हैं, अगर आप इस फिगर, हाँ जी मैं क्वेश्चन दो, हाँ जी बोलिए मैम, जैसे सेल्फ पॉलिनेशन है, अगर
आपने बताया था भी ह्यूमंस के केस में हम फर्टिलिटी हो जाती है, क्या डाउन हो जाती है, इनफर्टिलिटी आ जाती है मैम, अगर वो करते हैं क्या यही मैम सेल्फ, अगर सेल्फ पॉलिनेशन करते हैं। हाँ जी मैम, वो क्या कहते हैं उनके केस में? इनब्रीडिंग डिप्रेशन है। हाँ जी मैम, तो वो भी करेंगे हम, यहाँ पे नहीं आएगा मैम, यहाँ पे आएगा आएगा इसके बाद, जब हम ये पॉलिनेशन खत्म कर देंगे ना फिर आएगा आपका, कि कोई नहीं चाहता। देखो ये सिंपल सी वो बात है कि देखो एक होता है घर में ही शादी कर लेना ब्रदर सिस्टर से, और एक होता है बाहर जाकर करना। तो सेल्फ पॉलिनेशन है कि घर में ही शादी हो जाना, क्रॉस पॉलिनेशन है कि बाहर जाके करना, मतलब दूर दूर किसी और कंट्री में किसी और स्टेट में। तो कोई नहीं चाहता सेल्फ पॉलिनेशन करना, इवन प्लांट्स भी नहीं चाहते हैं। तो उनका हमेशा मेन मोटिव यही रहता है कि हम सेल्फ पॉलिनेशन को प्रिवेंट करना चाहते हैं, तो उसके लिए वो डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक का यूज करते हैं। सेम ह्यूमन बींग की तरह ह्यूमन बींग भी तो करते हैं। हाँ जी मैम, ह्यूमंस के केस में इस टर्म को क्या नाम देते हैं? किसको? हम यही मैम सेल्फ पॉलिनेशन। नहीं देखो ह्यूमन बींग में देखो पर्टिकुलर से नाम थोड़ा, देखो ह्यूमन बींग के पास तो कोई चॉइस है कि आप क्या करना चाहते हो, मतलब आप कहाँ मैरिज करना चाहते हो, किसके साथ आप इंटरकोर्स करना चाहते हो। बट फ्लावर के अंदर तो क्या है, वो देखो वो इनके अंदर तो वो नेचुरल मेथड हो गया ना, गिर गया तो गिर गया। देखो क्या कर सकते हैं अब, अगर मान के चलो कि यहाँ पे नहीं मैम, जैसे हम इनके केस में कहते हैं सेल्फ पॉलिनेशन होती है, तो ह्यूमंस के केस में क्या कहेंगे? कि अगर कोई अपने ब्रदर सिस्टर के साथ शादी कर ले, उसके लिए आप कह रहे हो? हाँ जी मैम। पता नहीं मंजोत, ये मुझे नहीं पता कि उसके लिए हम क्या टर्म यूज करते हैं। वहां पे तो सिंपल सी बात को, मतलब फ्यूजन तो फ्यूजन है, वो चाहे जिस मर्जी के बीच में हो, चाहे वो आपका रिलेटिव हो चाहे वो दूर का हो, उसे तो फर्टिलाइज, इंटरकोर्स तो इंटरकोर्स को इंटरकोर्स ही कहते हैं। बट हाँ अगर आप ये कह रहे हो तो सोशियोलॉजी में जरूर ऐसी कोई टर्म होगी जो ऐसा कुछ डिफाइन करता होगी। नहीं अगर आप बहुत क्लोज में वो मैरिज कर रहे हो तो उसके लिए एक टर्म है, अगर दूर में कर रहे हो तो उसके लिए कुछ और टर्म है। बट यहाँ पे बायो में ऐसी कोई टर्म नहीं है, बायो में ये है फर्टिलाइजेशन मतलब फर्टिलाइजेशन, चाहे वो क्लोज का हो या फिर मतलब आपका वो दूर का हो। ठीक है, प्लांट्स के केस में है। तो प्लांट के केस में तो हमने कह दिया सेल्फ पॉलिनेटेड फ्लावर और आपके क्रॉस पॉलिनेटेड फ्लावर। हाँ जी मैम। ठीक है, तो यहाँ पे देखो क्या चीज है, जो हमारे पास ये वाला डायग्राम है, मैं आपको जो ये दिखा रही हूँ ये सेल्फ पॉलिनेटेड फ्लावर की हम बात कर रहे हैं। देखो यहाँ पे क्या चीज है, जो अगर आप जो ये फिगर देख पा रहे हो, इसमें आपको दो तरह के फ्लावर नजर आ रहे हैं, एक जेस्मोगेमस फ्लावर है और एक हमारे पास क्लिस्टोगेमस फ्लावर है। जेस्मोगेमस फ्लावर ऐसे फ्लावर होते हैं जो हमेशा ही ओपन रहते हैं, ऑलवेज ओपन। ठीक है, क्लिस्टोगेमस फ्लावर ऐसे फ्लावर होते हैं जो हमेशा ही क्लोज रहते हैं। तो अब इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोनों खुद ही दोगे। अगर मेरे पास एक फ्लावर ओपन है और एक फ्लावर मेरे पास क्लोज है, तो किसमें 100% गारंटी है कि सेल्फ पॉलिनेशन ही होगा? कोई आपको क्लोज्ड में होगी, कोई आपको एजेंट मिले ना मिले, किसी एजेंट की जरूरत नहीं है, बट पक्का 100% पॉलिनेशन होगी ही होगी। कौन सा है? क्लोज्ड वाले में। बिल्कुल, क्लिस्टोगेमस फ्लावर। तो क्लिस्टोगेमस फ्लावर देखो हमेशा ही क्लोज है, तो इनमें तो ना 0.1% भी चांस नहीं है कि यहाँ पे क्रॉस पॉलिनेशन हो जाए। 100% गारंटी है कि पॉलिनेशन होगी ही होगी, और वो बिना एजेंट के। इसका मतलब अगर पॉलिनेशन होगी तो हमें बाद में सीड भी मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि जब पॉलिनेशन हो जाती है, फर्टिलाइजेशन हो गई है। अभी आपने वीडियो में देखा कि आफ्टर फर्टिलाइजेशन मतलब जब मेल एंड फीमेल गैमेट फ्यूज हो जाते हैं, उसके बाद ही हमें सीड मिलता है। तो इसका मतलब यहाँ पे 100% सीड हमें मिलेंगे ही मिलेंगे। अब देखो जो हमारे पास ये जेस्मोगेमस फ्लावर है, अब यहाँ पे थोड़ी सी गड़बड़ है। देखो यहाँ पे सेल्फ पॉलिनेशन भी हो सकती है और हमारे पास यहाँ पे क्रॉस पॉलिनेशन भी हो सकता है, दोनों के चांसेस है। देखो सेल्फ भी और साथ में क्रॉस भी, लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं ओनली सेल्फ पॉलिनेशन की। अगर देखो अब जो फ्लावर मेरे पास क्या है, ओपन है, अगर मैं चाहती हूँ कि उसके अंदर सेल्फ पॉलिनेशन ही हो, मेरा खुद का एंथर खुद के फ्लावर को ही मतलब खुद के पिस्टल को ही यहाँ पे पॉलिनेट करे, फर्टिलाइज करे, तो उसके लिए देखो क्या क्या कंडीशन होनी चाहिए। सबसे पहली चीज तो जो मेरे पास ये मेल रिप्रोडक्टिव फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है और मेल है, अगर वो आपस में क्या होंगे, काफी ज्यादा क्लोज कॉन्टेक्ट में होंगे, तो चांसेस है यहाँ पे कि दोनों अगर काफी इकट्ठे इकट्ठे हैं तो यहाँ पे सेल्फ पॉलिनेशन हो।
कोई देखो यहाँ पे क्या है, बहुत कम चांसेस होते हैं चेस्मोगेमस फ्लावर के अंदर आपके सेल्फ पॉलिनेशन होने के, बट ऐसा नहीं कि होगी नहीं, होगी, लेकिन क्या क्या कंडीशन है। पहली बात तो दोनों के दोनों ऑर्गन क्या होने चाहिए, आपस में वो होने चाहिए, क्लोज कॉन्टेक्ट में। सेकेंड सबसे बड़ा मेन रीजन, सेकेंड रीजन है सिंक्रोनाइजेशन होनी चाहिए। समझते हो क्या होती है सिंक्रोनाइजेशन? सिंक्रोनाइजेशन होता है दोनों का एक साथ में मैच्योर होना। सिंक्रोनाइजेशन का मतलब होता है कोऑर्डिनेशन। जैसे मान के चलो, देखो अब एक मान के चलो कि लड़का है 5 साल का और लड़की है 15 साल की, तो आप मुझे बताओ अगर लड़का 5 साल का है लड़की 15 साल की, क्या ये बच्चे पैदा कर सकते हैं? बताइए मुझे। नो मैम, नहीं कर सकते, है ना। अगर चाहते हैं तो दोनों को, मतलब दोनों की एज ऐसी होनी चाहिए, दोनों क्लोज में होनी चाहिए काफी ज्यादा, कि दोनों सेक्सुअली मैच्योर हो। अब यहाँ पे फीमेल तो सेक्सुअली मैच्योर है बट मेल नहीं है, या उल्टा ले लो, लड़की 5 साल की है और लड़का 15 साल का है, तो लड़का यहाँ पे मैच्योर है बट लड़की मैच्योर नहीं है। तो अगर देखो मेरे पास यहाँ पे जो फ्लावर है, अगर मान के चलो कि यहाँ पे जो स्टिग्मा है वो तो रिसेप्टिव है, मतलब पूरा रेडी हो गया कि हाँ जी जब भी पोलन ग्रेन गिरेगा मैं रेडी हूँ, बट पोलन ग्रेन अभी भी आपका मैच्योर नहीं है। तो अगर हम क्रॉस पोलिनेशन, सॉरी सेल्फ पोलिनेशन करवाना चाहते हैं तो दोनों में क्या होनी चाहिए, सिंक्रोनाइजेशन होनी चाहिए, एक्सेप्ट करने के लिए भी और उसके फॉल होने के लिए भी। तो मेरे पास देखो जो सेल्फ पोलिनेटेड फ्लावर होते हैं दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं क्लिस्टोगेमस और एक होते हैं चेस्मोगेमस। आप ये वाला भी देख सकते हो, हमारे पास देखो एक वायोला प्लांट होता है, वायोला प्लांट। तो वायोला प्लांट जो है एक्चुअली वो आपके दोनों तरह के फ्लावर प्रोड्यूस करता है, चेस्मोगेमस भी। आप ये देख सकते हो ए वाला डायग्राम देखो एकदम ओपन है, और हमारे पास ये आप राइट साइड में देख सकते हो ये है क्लिस्टोगेमस, देखो पूरा का पूरा क्लोज है। और आप देख रहे हो आफ्टर पोलिनेशन इसके अंदर देखो सीड देख रहे हो देख पा रहे हो आप, तो हमें यहाँ पे सीड भी मिल रहे हैं। इट मीन्स इस फ्लावर के अंदर तो हमेशा सेल्फ पोलिनेशन ही होगा, और यहाँ पे क्या होने वाला है, यहाँ पे दोनों हो सकता है, सेल्फ भी और हमारे पास क्रॉस पोलिनेशन भी हो सकता है। तो देखो एक बार इसकी थ्योरी देख लेते हैं, देखो क्या बोल रहे हैं ऑटोगेमी क्या है। हाँ जी मैम, अगर सीड पे ले तो कैसे पता चला ये पॉलिनेशन हुई है कि नहीं? क्या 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 अगर सीड क्या मैम, जैसे आपने बताया भी यहाँ पे सीड में ले तो यहाँ पे सेल्फ पॉलिनेशन ही हुई है, तो ऐसे कैसे? अब जो फ्लावर आपका हमेशा पूरा ही क्लोज है तो उसमें तो पक्का ही है ना कि सेल्फ पॉलिनेशन ही हुई है। क्रॉस पॉलिनेशन भी तो हो सकती है, कैसे हो गया? देखो जो फ्लावर मेरा पूरा ही बंद है वहां पे मेल पार्ट भी फीमेल भी है, कैसे वहां पे क्रॉस पोलिनेशन हो जाएगी? और इसके अंदर हम सीड मिले हैं तो आप कह रहे हो? हाँ बिल्कुल, हमें सीड मिले ना वहां पे, सीड थे वहां पे, तो इससे तो मुझे पता चल गया ना कि हाँ जी यहाँ पे सेल्फ पोलिनेशन हुई है, क्योंकि ये फ्लावर तो हमेशा ही क्लोज था। ओके ठीक है, तो देखो यहाँ पे क्या चीज है, इन दिस पोलन ग्रेन ट्रांसफर फ्रॉम एंथर टू स्टिग्मा ऑफ अ सेम फ्लावर होगा। देखो इन अ नॉर्मल फ्लावर, अगर हम नॉर्मल फ्लावर की बात करते हैं, विच ओपन एंड एक्सपोज द एंथर एंड द स्टिग्मा, कंप्लीट ऑटोगेमी इज रेदर रेयर। क्या बात कर रहे हैं वो? नॉर्मल फ्लावर के अंदर जो मेरे पास एंथर और जो स्टिग्मा है वो क्या होते हैं? ओपन एंड एक्सपोज होते हैं, तो वहां पे कंप्लीट ऑटोगेमी तो बहुत ही रेयर है, हो सकती है लेकिन वहां पे चांसेस है कि वहां पे आपके पास क्रॉस पोलिनेशन भी हुआ हो। अब देखो अगर मेरे पास फ्लावर क्या है, ओपन है और साथ में उसके एंथर एंड स्टिग्मा भी एक्सपोज है, तो उस केस में क्या होना चाहिए? ऑटोगेमी इन सच फ्लावर रिक्वायर्ड सिंक्रोनी। सिंक्रोनी क्या है? कोऑर्डिनेशन। अब सिंक्रोनाइजेशन किस किस के बीच में होना चाहिए? इन पोलन रिलीज एंड स्टिग्मा रिसेप्टिव। जब पोलन रिलीज हुआ है उस टाइम पे स्टिग्मा को रिसेप्टिव बनना पड़ेगा, तभी वहां पे क्या होगा? ऑटोगेमी होगा। ऑल्सो द एंथर एंड स्टिग्मा close lie close to each other to enable the cell pollination. तो दोनों पॉइंट में आपको बता चुकी हूँ, अगर मेरे पास फ्लावर कैसा है, चेस्मोगेमस फ्लावर है, मतलब ओपन है एक्सपोज है, तो उस केस में दो चीजें होनी ही होनी चाहिए। पहली तो दोनों काफी क्लोज होनी चाहिए, एंड सेकंड उनके बीच में सिंक्रोनाइजेशन होनी चाहिए। अब कौन कौन से फ्लावर ऑटोगेमी करते हैं? वायोला, यहाँ पे एग्जाम्पल आप कर सकते हो, मतलब मैंने इसको ऐसे याद किया है काओ से, बस काओ की स्पेलिंग आप COV कर दो, को से है सी से है कॉमेलिना, ठीक है, ओ से है ऑक्सालिस, ऑक्सालिस कहाँ गया, ऑक्सालिस, एंड वी से है वायोला, वायोला को कॉमेलियम पेंसी भी कहते हैं। तो हमारे पास ये जो काओ है, ठीक है, ये क्या करती है? ऑटोगेमी करती है। तो प्लांट्स लाइक दी वायोला कॉमनली कॉल्ड पेंसी, ऑक्सालिस एंड कॉमेलिना प्रोड्यूस टू टाइप ऑफ दी फ्लावर,
तो कौन कौन से दो फ्लावर होते हैं? एक होते हैं चेस्मोगेमस, दे आर सिमिलर टू फ्लावर ऑफ अदर स्पीशीज विल एक्सपोज एंथर एंड स्टिग्मा. तो चेस्मोगेमस फ्लावर अपने एंथर को ने अपने स्टिग्मा को क्या करता है, एक्सपोज करता है. सेकेंड आते क्लिस्टोगेमस, और ये क्या बोल रहे, दे डू नॉट ओपन एट ऑल, ओपन ही नहीं होते हैं. तो एंथर एंड स्टिग्मा क्या है, लाई क्लोज टू ईच अदर. दे आर ऑटोगेमस दे आर ऑटोगेमस एज देर इज नो चांस ऑफ क्रॉस पॉलिनेशन. ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है. क्लिस्टोगेमस फ्लावर में कोई चांस ही नहीं है क्रॉस पॉलिनेशन का, क्योंकि वो हमेशा ही बंद है, कोई चांस ही नहीं है वहां पे. तो व्हेन एंथर डेसेंस इन द फ्लावर बर्ड, हमेशा ही बंद है, तो जब भी एंथर गिरेंगे फ्लावर बर्ड में, तो पोलन ग्रेन कम्स इन कॉन्टेक्ट विद द स्टिग्मा फॉर द पॉलिनेशन. तो लास्ट लाइन भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्लिस्टोगेमस फ्लावर प्रोड्यूस एश्योर्ड सीड सेट इवन इन द एब्सेंस ऑफ पॉलिनेटर. वहां पे कोई एजेंट हो ना हो, लेकिन हमें सीड सेट मिलेगा ही मिलेगा, पक्का मिलेगा क्लिस्टोगेमस फ्लावर में इन द एब्सेंस ऑफ पॉलिनेटर. तो ये था हमारे पास ऑटोगेमी. अब मुझे बताइए इसमें कुछ भी डाउट हो, कोई पॉइंट समझ ना आया हो आप लोगों को. मैम हाँ जी मैम, सिंक्रोनी उसको कहते हैं ना, भी जब दोनों एक साथ मैच हो जाएंगे. हाँ जी बिल्कुल, मेरे ख्याल कोऑर्डिनेशन पोलन रिलीज एंड स्टिग्मा के उसमें कोऑर्डिनेशन होना चाहिए. जब पोलन ग्रेन गिर रहा है और स्टिग्मा रिसीव कर रहा है, तो कोऑर्डिनेशन मतलब सिंक्रोनाइजेशन कोऑर्डिनेशन को बोलते हैं. सेल्फ पोलिनेशन का केस है मैम ये. हाँ जी बिल्कुल, यही तो सेल्फ पोलिनेशन तो पढ़ रहे हैं ऑटोगेमी. समझ आ गया? संदेश आपको? यस मैम. ओके जी. अब देखो नेक्स्ट हमारे पास है गिटेनोगेमी. तो गिटेनोगेमी देखो अभी हमने क्या किया था, आपको याद होगा जो अभी हमने आपका डायग्राम देखा था, पोलन ट्रांसफर हो रहे बिटवीन द फ्लावर ऑफ द वन प्लांट इंडिविजुअल. इस फ्लावर का एंथर इस फ्लावर की पिस्टल पे गिर रहा है, तो ये गिटेनोगेमी है. देखो अब गिटेनोगेमी देखो क्या कहता है यहाँ पे, इन दिस पोलन ग्रेन ट्रांसफर फ्रॉम एंथर टू स्टिग्मा ऑफ द अनदर फ्लावर ऑफ द सेम प्लांट. तो प्लांट तो देखो सेम है, प्लांट सेम है लेकिन फ्लावर अलग अलग है. तो पोलन ग्रेन कहां से ट्रांसफर हो रहे हैं, एंथर टू द स्टिग्मा ऑफ अनदर फ्लावर ऑफ द सेम प्लांट. सेम प्लांट का एक फ्लावर का एंथर किसी दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा के ऊपर गिर रहा है. तो यहाँ पे देखो एक लाइन लिखी है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इट इज फंक्शनली क्रॉस पॉलिनेशन. फंक्शनली अगर हम बात करिए क्या है, क्रॉस पॉलिनेशन है. क्यों है? बिकॉज इट इन्वॉल्विंग अ पॉलिनेटिंग एजेंट. बिना पॉलिनेटिंग एजेंट के, बिना हवा के, बिना पानी के, या फिर बिना बर्ड के, इंसेक्ट के, गिटेनोगेमी हो ही नहीं सकती, पॉसिबल ही नहीं है. तो जब भी हम किसी एजेंट का यूज करते हैं हम क्या कहते हैं, इट इज अ क्रॉस पॉलिनेशन. तो अगर हम फंक्शनली बात करें तो फंक्शनली क्या है, इट इज अ क्रॉस पॉलिनेशन. लेकिन अगर हम जेनेटिकली बात करें, देखो दोनों के जीन्स तो सेम है, दोनों एक ही पेरेंट के बच्चे हैं, तो जेनेटिकली तो ये सिमिलर हुए, तो जेनेटिकली सिमिलर टू द ऑटोगेमी. अगर हम जेनेटिकली बात करें तो ये हमारे पास ऑटोगेमी है, मतलब सेल्फ पॉलिनेशन का टाइप है. बट अगर हम फंक्शनली बात करें तो इट इज क्रॉस पॉलिनेशन. और ये स्टेटमेंट बहुत ही बार पूछी गई है एग्जाम में कि ऐसी पॉलिनेशन का नाम बताओ जो जेनेटिकली तो ऑटोगेमी है बट फंक्शनली इट इज अ क्रॉस पॉलिनेशन. तो इट इज फंक्शनली क्रॉस पॉलिनेशन बट जेनेटिकली सिमिलर टू द ऑटोगेमी, सिंस द पोलन ग्रेन्स कम्स फ्रॉम द सेम प्लांट. सेम प्लांट से पोलन ग्रेन आ रहा है, इसीलिए हम बोलते हैं जेनेटिकली इट इज सिमिलर टू द ऑटोगेमी बट फंक्शनली इट इज अ क्रॉस पॉलिनेशन. क्लियर हो गया गिटेनोगेमी? बताइए. यस मैम. ओके जी. लास्ट हमारे पास है जीनोगेमी. जीनोगेमी टोटली डिफरेंट है जो भी आपने किया. ट्रांसफर होना पोलन ग्रेन का फ्रॉम एंथर टू स्टिग्मा ऑफ अ डिफरेंट प्लांट, यहाँ पे प्लांट ही डिफरेंट है. सो दिस इज द ओनली टाइप ऑफ पॉलिनेशन विच ड्यूरिंग